Hello friends, very good evening, Subh Sandhya, Namaskar, kaise hain aap? Friends, today I am here to talk about your problem, what exact problem you people are facing about spoken English. So not to worry about that problem guys, not to worry about your weakness, because now I'm here to solve your problem. Spoken is here. English spoken is here, guys. So if you are having any problem, any disturbance that you're not able to understand English, you're not able to learn English, you're not able to write English, so not to worry about that, because I'm going to make you understand in a very easiest mode how to speak English very soon. Okay, so guys, my name is Sharad Pandey. I'm going to touch with you all time 24/7. So this is my first video for the English classes, so today is only introduction part we are going to cover, but orally. Okay, so not to worry about your next classes, next videos. I will update you as soon as possible because I have very less time, but don't worry about that. I'm here to help you. Okay, so like today I'm just talking about what is English and what is English language. Okay, first of all we should know what is English exactly. Okay, so guys, I hope you are aware about that Hindi language, French language, Tamil language, and Japanese language, same the English language also. Okay, so most of the people they are trying to translate the sentences in the English, that's why they are unable to speak a single sentence, right? So guys, it's my humble request to you all, you don't try to translate any single sentence. Okay, use it like as a language. Okay, main aapse ek baat ye janna chahta tha ki jaise aap bhi Hindi bolte ho, तो कैन यू टेल मी आप जो हिंदी बोलते हो उसे ट्रांसलेट करके बोलते हो क्या? हाउ कैन पीपल अंडरस्टैंड योर फीलिंग दैट इज योर लैंग्वेज? हाउ यू आर मेकिंग अंडरस्टैंड योर फीलिंग इन द फ्रंट ऑफ एनी बॉडी? ओके, हाउ यू आर गोइंग टू एक्सप्रेस योर डिजायर इन द फ्रंट ऑफ एनी बॉडी? दैट इज लैंग्वेज, नथिंग एल्स. गाइस देखो, जब आपको भूख लगती है ना, सो आप ये बोलते हो राइट कि मुझे भूख लगी है, मम्मी मुझे भूख लगी है, खाना दे दो, राइट? Today I'm talking about very basic, huh? So not to worry about that ki what exactly I'm speaking. मैं क्या बोल रहा हूँ इस पर आपको ज़्यादा focus नहीं करना है, इस पर आपको ये focus करना है what exactly I'm speaking, what does it mean? Okay? So मैं ये बोल रहा हूँ कि हमको feeling आती है ना कि भूख लगी है, तो आप क्या करते हो? खाना मांगते हो? Same and same आपको English करना है. Okay? चलो, thank you so much. जी बिल्कुल, मैं आपसे ये बोल रहा था कि अगर आपको भूख लगी है तो आप तो खाना मांग लेते हो, क्या उसमें आप ये बोलते हो मम्मी भैया बताओ इसमें क्रिया क्या है तब मैं खाना खाऊंगा, इसमें वर्ब क्या है ये बताओ तब मैं खाना खाऊंगा? या फिर मम्मी आपसे बोलती है कि नहीं नहीं बेटा, पहले यू शुड टेल मी राइट कि व्हाट एग्जैक्टली द वर्ब हियर, व्हाट एग्जैक्टली द सब्जेक्ट हियर, देन आई विल गिव यू द फूड? ऐसा होता है क्या? सो गाइस, डोंट थिंक अबाउट दैट काइंड ऑफ थिंग्स. सो पहली बेसिक चीज़ आपको ये समझना है कि इसमें प्रॉब्लम है कहाँ पे. प्रॉब्लम यही है कि वी पीपल आर ट्रांसलेटिंग द सेंटेंसेस, राइट? देखो, विदाउट ग्रामर नो लैंग्वेज. मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स आर कमिंग, सर मुझे ग्रामर नहीं पढ़ना, मुझे लैंग्वेज सीखना. बट गाइस, मैं आपको ये बोलना चाहूँगा, विदाउट ग्रामर नो लैंग्वेज है कि बिना ग्रामर के अच्छी अंग्रेजी आप नहीं बोल सकते हो. ये मेरा पहला वीडियो है, सो आई एम गिविंग द माई अश्योरिटीज कि मैं जो भी आपको गाइडलाइन प्रोवाइड करने वाला हूँ, जो भी मैं आपको चीज़ें बताने वाला हूँ ना, दैट ऑल come on the basis of grammar, right? Without grammar we cannot make you understand. But my motto is not that to make you only grammar, make you understand only grammar, right? कि आज रहा है, रही है, रहा है, पढ़ाने वाला हूँ, ऐसा कुछ नहीं मैं पढ़ाने वाला आपको. आई एम गोइंग टू मेक यू अंडरस्टैंड समथिंग ईजीएस्ट मोड, कि आप बहुत जल्दी बहुत आसान तरीके से कैसे सारी चीज़ों को आप समझ सकते हो, राइट? सो गाइज, बी विद यू मी एंड बी विद इंग्लिश स्पोकन हियर. ओके, सो ये चैनल अभी आपकी रिसेंटली हमने स्टार्ट किया है,
ओके और आपका सपोर्ट, आपका प्यार, आपका लव एंड अफेक्शंस इसे बहुत आगे लेके जाने वाले हैं। मैं पूरा बिलीव करता हूँ कि आपका सपोर्ट रहेगा मेरे साथ तो डेफिनेटली हम आपको और आपके इस चैनल को बहुत आगे लेके जाने वाले हैं। बस मेरा सिंपल सा मोटो है कि दोज पीपल हु आर फेसिंग द प्रॉब्लम टू स्पीक इंग्लिश इन द फ्रंट ऑफ एनीबॉडी हाउ इजीएस्ट मोड दे कैन अंडरस्टैंड एंड दे कैन स्पीक इंग्लिश। माई मोटो टू मेक यू स्पीक इंग्लिश, नथिंग एल्स गाइस। सो प्लीज़ इट्स माई हम्बल रिक्वेस्ट, अगर ये वीडियोज़ आपको अच्छी लगी हो, ये जो थाट मैंने आपसे शेयर किया है इसमें कुछ आपको अच्छा लगा, प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड कमेंट। प्लीज़ आपका कमेंट हमें ये बताएगा कि हम कितना अच्छा और आगे कुछ से बढ़ सकते हैं। थैंक यू सो मच, गुड नाइट, बाय बाय, टेक केयर।